मैं कोई शायर तो हूँ नहीं, तालियां बजा दो भाई। मैं शायर नहीं हूँ, लेकिन छोटा सा बाथरूम कलाकार ज़रूर हूँ। तो दोस्तों, जब कभी हम लोग कहीं सफ़र की तैयारी करते हैं और ख़ास तौर पर ये फैसला करते हैं कि हम लोगों को चारबाग स्टेशन से कहीं जाना है और ख़ास तौर पर पैसेंजर ट्रेन से जाना है जिसमें वो कोयले वाला इंजन लगा करता है, उसका एक अलग ही मज़ा, एक अलग ही सफ़र का अंदाज़ है। तो जब इंजन स्टार्ट होता है तब कैसी आवाज़ आती है, और जब स्पीड पकड़ती है ट्रेन तब कैसी आवाज़ आती है। मुझे उम्मीद है कि शायद आप लोगों को पसंद है। छोटी सी कोशिश है मेरी।